हमारे पास अवेलेबल है टेबल फैन में लगने वाली शॉफ्टिंग। शॉफ्टिंग की क्वालिटी देखो किस तरह से, बहुत ही बढ़िया तरीके से शॉफ्टिंग की क्वालिटी आपको हमारी तरफ से मिलने वाली है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये टेबल फैन की शॉफ्टिंग कोई भी अगर नंबर है, चाहे वो 6 इंच से लेकर हो 10 इंच तक, वो सारे के सारे जो है इंचेस की साइज आपको हमारे तरफ से मिल जाएंगी। ये फिलहाल जो आप देख रहे हो ये 7.5 इंच की शॉफ्टिंग है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको इनमें कोई भी अगर शॉफ्टिंग लेनी है, चाहे वो 8 इंच रहे, 8.5 इंच रहे, 7.5 इंच रहे, 7 इंच रहे, 6.5 इंच रहे, कितने भी अगर इंच की रहे, आपको हमारे तरफ से 100% मिल जाएंगे। आपको वेबसाइट पर विजिट करना पड़ेगा, उसके लिए हमारी वेबसाइट की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। ठीक है दोस्तों, वेबसाइट का नाम है sparepartwaला.in।